Hello students, how are you? I hope you all are fine at home. In previous class, we already discussed about addition. In this class, we will discuss about some property of addition of numbers. Okay, first we discuss about order property of addition. Order property of addition. Okay, by some example, we will learn the order property of addition. First, find the sum 34,968 plus 25,377. Also, find the sum 25,377 plus 34,968. Okay. First, we found the sum of 34,968 plus 25,377. Okay, first we arrange them. Okay, according to their place value, add them. Okay, 8 plus 7, that is 15 or not. 5 carry over 1 to 10th place. Okay, now 8, 7 plus 6, 13 plus 1, that is 14. 14 or not? 4, right, under 10th place and 1 carry over. Okay, now add this one, 3 plus 9, that is 12 plus 1, 13, 3 under 1 carry over. Okay, 5 plus 4, that is 9 plus 1, 10, 10, 0, 1 carry over here. Okay, that is 3 plus 2, 5 plus 1, 6. Okay, this is the sum. Sum of 34,968 plus 25,377. Now we do another sum, 25,377 plus 34,968. Okay, 7 plus 8, that is 15. 1 carry over. That is 7 plus 6, 13 plus 1, that is 14. 4, 1 carry over. Okay. Then we add 9 plus 3, that is 12 plus 1, 13. 13, we write 3 and 1, carry over to 1000th place. Okay. 5 plus 4, 9 plus 1, which carried over. Okay. That is 5 plus 4 plus 1, that is 10. We write 0 and 1, carry over to 10,000th place. That is 3 plus 2, 5 plus 1, that is 6. This is the sum of 25,377 plus 34,968. Okay. Here, 34,968 plus 25,377 equal to how much? 60,345. Okay. Another one is what? And 25,377 plus 34,968 equal to 60,345. Or not, look at here. The sum of these two numbers equal to sum of these two numbers or not? Equal. These two numbers equal to sum of these two numbers. Okay, what we conclude here? Conclusion. हमें क्या conclusion निकला इधर से देखो. इन दोनों का sum के बराबर इस दोनों का sum पता है कि नहीं? इसका मतलब 34,968 plus 25,377 equal to 25,377 plus 34,968. We can say that the sum of two number does not change when the order of
Adams is changed. Okay, we change the order of Adams or not? 34,968. उसके बाद था 28,377. उसके साथ हम क्या किए, इसे पहले रखे, उसके बाद ये रखे, ऑर्डर चेंज कर दिए, फिर भी वैल्यू कितना आया, सेम आ गया. देखो उसका मतलब द सम ऑफ टू नंबर डज नॉट चेंज व्हेन द ऑर्डर ऑफ एडेंड इज चेंज्ड. दिस दिस इज कॉल्ड व्हाट, ऑर्डर प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन. ऑर्डर प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन ऑफ नंबर. दिस इज द एडिशन प्रॉपर्टी. ओके, ऑर्डर प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन. नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज ग्रुपिंग प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन. ग्रुपिंग प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन बाय टेकिंग एग्जाम्पल we will understand the grouping property of addition. Okay, first find the sum 27,566 plus 36,847 plus 9,864. Okay, also find the sum 27,566 plus 36,847 plus 19,864. First we add these two number, then we add 19,000. Okay. In next, we add this number first. After that, we add this number. इसका मतलब पहले इन दोनों के number को add करेंगे, उसके बाद इसे add करेंगे. उसके बाद क्या करेंगे? इन दोनों को पहले add करेंगे, last वाला दो को पहले add करेंगे, उसके बाद ये add करेंगे. तो हमें क्या result मिलेगा देखेंगे. Okay. First we add first this two. Okay. 13, 1 carry over, that is 6 plus 4, 10 plus 1, 11, 1 carry over, okay, 5 plus 8, that is 13 plus 1, 14, 4, okay, 1 carry over, 2000, 7 plus 6, that is 13 plus 1, that is 14, 1 carry over, 2000 plus 3 plus 2, 5 plus 1, 6, 64,413. Then now we add this number. Okay, which this? Okay, add करो. जो आंसर आएगा इसके साथ हम क्या करेंगे, ये add कर देंगे. 19,864. Okay. 3 plus 4 7. 6 plus 1 that is 7. 8 plus 4 1201. Our thousands, 9 plus 4, that is 13 plus 1, 14. 1 carry over to 10,000 plus 6 plus 1, 7 plus 1, 8. 84,277. Okay, we get the result 84,277 by adding this 27,566 plus 36,847. के साथ अगर हम 19,864 ऐड करेंगे तो हमें कितना मिला रिजल्ट, ये था, ये हमें मिल गया, ये 64,413 प्लस 19,864 84,277. ओके, नाउ चेक दिस वन, फर्स्ट वी ऐड दिस लास्ट टू नंबर. उसके बाद ये ऐड कर देंगे. ओके, ब्रैकेट वाला पहले करेंगे. देखो 7 plus 4 11, 1 कैरी ओवर टू 10th प्लेस, 4 tens plus 6 tens, that is 10 tens plus 1, that is 11 tens. Okay, 1 carry over to 100 plus, that is 8 plus 8, 16 plus 1, 17. Okay, 1 carry over to 1000 plus, okay, 9 plus 6, 15 plus 1, 16. 1 carry over to 10,000 plus, 3 plus 1, 4 plus 1, 5, 56,711. Okay, now we add this number with them, okay. That is 56,711 plus 27,566. 1 plus 6, that is 7. That is 7. 7 plus 5,
12 1 carry out 2000 plus 6 plus 7 13 plus 1 that is 14 1 carry out 2 here 5 plus 2 7 plus 1 8 okay 84,277 if we add this number with these two number we get 84,277 it means 27,566 plus 36,847 plus 19,864 we get 27,566 plus 56,711 that is equal to 84,277 okay what we conclude the sum of देखो अगर हम क्या किए उसका ऑर्डर सिर्फ चेंज किए कर दिए पहले इन दोनों को ऐड किए उसके बाद ये ऐड कर दिए उसके बाद क्या किए इन दोनों को ऐड कर दिए उसके बाद साथ ये हम ऐड कर दिए उसका ऑर्डर हम चेंज कर दिए तीनों का ऑर्डर पूरा चेंज कर दिए फिर भी हमारा आंसर क्या आया सेम ही आ गया सेम आया कि नहीं इट मीन्स व्हाट वी कंक्लूड क्या मिला हमें 27,566 प्लस 36,847 प्लस 19,864 इक्वल टू कितना आया 27,566 ओके प्लस 36,847 प्लस 19,864 ओके अगर सिर्फ इसका ऑर्डर चेंज करेंगे तभी भी इसका वैल्यू चेंज नहीं हुआ ओके वी कैन से ओके दिस प्रॉपर्टी इज कॉल्ड ग्रुपिंग प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन वी कैन से द सम ऑफ थ्री और मोर नंबर डज नॉट चेंज इवन व्हेन देयर ग्रुपिंग इज चेंज दिस इज नोन एज द ग्रुपिंग प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन ऑफ नंबर्स ओके क्या किए अगर उसका ऑर्डर चेंज कर दिए फिर भी वो उसका वैल्यू चेंज हुआ क्या नहीं तो इसे हम क्या करेंगे इसे क्या कहेंगे हम ग्रुपिंग प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन थ्री और मोर हम यहां पर थ्री लिए हम इस जगह पर चार पांच छह सात ऐसे भी लेने से भी उसका अगर हम ऑर्डर सिर्फ चेंज करेंगे उसका वैल्यू सेम का सेम ही रहेगा नाउ थर्ड प्रॉपर्टी एडिटिव प्रॉपर्टी ऑफ जीरो व्हाट एडिटिव प्रॉपर्टी ऑफ जीरो बाय टेकिंग सम एग्जांपल वी अंडरस्टैंड दिस प्रॉपर्टी ओके सम 47,632 प्लस जीरो एंड डू अनदर सम जीरो प्लस 47,632 पहले इसके साथ 47,632 के साथ जीरो ऐड करेंगे उसके बाद जीरो के साथ 47,632 ऐड करेंगे देखें क्या होता है एट परसेंट क्या मिलेगा टू प्लस जीरो थ्री सिक्स सेवन फोर हमें क्या मिला 47,632 के साथ अगर हम जीरो ऐड करेंगे हमें मिलता है 47,632 अगर जीरो के साथ अगर 47,632 ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा टू थ्री सिक्स सेवन दैट इज तो जीरो के साथ भी अगर हम 47,632 ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा 47,632 हमें क्या कंक्लूजन मिला 47,632 प्लस जीरो इक्वल टू 0 प्लस 47,632 अगर हम जीरो के साथ 47,632 ऐड करेंगे तो जितना आएगा 47,632 के साथ जीरो अगर ऐड करेंगे तो उतना ही आएगा इसका मतलब द सम ऑफ नंबर्स एंड जीरो द सम ऑफ ए नंबर एंड जीरो इज द नंबर इटसेल्फ अगर कोई भी नंबर था अगर हम जीरो ऐड करेंगे तो हमें वही नंबर ही मिलेगा अगर हम 11 के साथ अगर जीरो ऐड कर देंगे तो 11 मिलेगा और अगर हम
500 के साथ जीरो ऐड कर देंगे तो हमें 500 ही मिलेगा, वही नंबर ही मिलेगा। ओके टुडे वी डिस्कस अबाउट दिस थ्री प्रॉपर्टीज, ओके प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन। दैट्स ऑल फॉर टुडेस क्लास।